નમસ્કાર બિતિયસ ન્યૂઝમાં આપનું સ્વાગત છે હું છું રશ્મિરાના એક નજરાજના સમાચારો પર સુરતના દિંડોલી વિસ્તારમાં સગા પિતાએ પોતાની બહેન સાથે મળી સગા પુત્રનું અપહરણ કર્યું પત્ની સાથે મનદુખ થવાના કારણે તથા સસરા પાસેથી ખંડણી માંગવાના ઈરાદેથી સગા પિતાએ પોતાના પુત્રનું અપહરણ કર્યું હોવાનું પોલીસ તપાસમાં ખુલાસો થયો નવાગામ દિંદોલી વિસ્તારમાં જિજ્ઞાનગર ખાતે રહેતા તારાચંદ પાટીલનો પાંચ વર્ષીય પુત્ર ગત તારીખ છતી જૂનના રોજ સાંજે ઘર પાસે રમતા રમતા ગાયબ થતા તેના પિતા દ્વારા દિંદોલી પોલીસ મથકમાં આ બાબતે ફરિયાદ નોંધાવવામાં આવી હતી જેથી બાળકનો મામલો ગંભીર જણાતા દિંદોલી પોલીસ તથા સુરત ક્રાઈમ બ્રાન્ચ દ્વારા આ સમગ્ર મામલે એક બાદ એક કડીઓ તપાસ કરતા સગા પોતાની બહેન તથા બહેનના મિત્ર સાથે મળી બાળકનું અપહરણ કર્યું હોવાની પોલીસ ને શંકા જતા પોલીસે એ દિવસમાં તપાસ શરૂ કરી જેમાં સીસીટીવી ફૂટેજ તથા અન્ય પુરાવાઓને આધારે મહારાષ્ટ્રના નંદુરબાર ખાતે ચાલુ ટ્રેન માંથી પોલીસે બાળકને અપહરણ કરનારના સકંજામાંથી બચાવ્યો હતો જેથી બાળકના અપહરણનો સમગ્ર કાવતરું ઘડનાર બાળકના સગા પિતા તારાચંદ પાટીલ તેની બહેન જ્યોતિ તથા તેના મિત્ર કરણની પોલીસે ધરપકડ કરી હતી તો સમગ્ર મામલે પોલીસ તપાસ દરમિયાન જાણવા મળ્યું કે તારાચંદને પોતાની પત્ની સાથે મનડુક થયેલ હતું અને પોતાને નવ લાખનો દેવું થઈ જતાં બાળકના અપહરણના બહાને સસરા પાસેથી રૂપિયા પડાવવાના ઈરાદેથી પોતાના પુત્રના અપહરણનું કાવતરું રચ્યું હતું હાલ આ સમગ્ર મામલે પોલીસે ત્રણેય આરોપીની ધરપકડ કરી કાયદેસરની कार्यवाही हाथ धरी है छह जुलाई 2024 को जिग्नानगर डिंडोली विस्तार से एक छह साल के बालक का किडनैपिंग हुआ था जिसकी उसके फादर ताराचंद ताराचंद उत्तम पाटिल ने नेक्स्ट दिन सात तारीख को सुबह साढ़े दस बजे पुलिस स्टेशन में जाके इन्फॉर्म किया मेरे बच्चे को किडनैप किया गया अगले दिन सात बजे से नौ बजे से मेरा बच्चा मिल नहीं रहा इस पे इस बात पे रथ यात्रा में पूरी पुलिस रुक बंदोबस्त में थी फिर भी डिंडोली पुलिस और सूरत क्राइम की अलग अलग टीमें बनाई गई और सब ने साथ में सी फुटेज टेक्निकल सर्वेलेंस ह्यूमन इंटेलिजेंस इस बार पर पता करते हुए इस बालक को किडनेपिंग में उसके फादर उसकी बुआ और उसका फ्रेंड एक कारण इन तीन लोगों का इन्वॉल्वमेंट मिला गया और आज अर्ली मॉर्निंग तीन बजे चालू ट्रेन में नंदूरबार के पास से बच्चे को आइडेंटिफाई करके बचाया गया और उसके एक साथ करण कर का एक्यूज को पकड़ा गया हुआ है क्या बच्चा जब गुम हुआ तब पुलिस को किस दिशा में जांच करनी पड़ी और पुलिस को कहां से कैसे पता चला जब छः तारीख को गुम हुआ उसका फादर ने सात तारीख को पुलिस को दूसरे दिन सुबह इन्फॉर्म किया कि मेरा बच्चा कल गुम हुआ और उसने सीसीटीवी में एक बच्चे को आइडेंटिफाई करके आठ बजे के साढ़े आठ नौ बजे के करीब एक बच्चे को आइडेंटिफाई करके दिखाया कि ये मेरा बच्चा है जब पुलिस आगे आगे फॉलो करती गई तो वो बच्चा वहीं से पुलिस को मिल गया तब उसके फादर पर पुलिस को डाउट गया कि इसमें कहीं ना कहीं इन्वॉल्व है और ये इन्वॉल्वमेंट के पीछे इनके हस्बैंड वाइफ के झगड़े भी चल रहे थे फाइनेंशियल क्राइसिस में नौ लाख से ज़्यादा का इस पर कर्ज था और वाइफ मकान लेने के लिए बार बार इंसिस्ट कर रही थी तो ये अपने ससुर के पास से एक्सोशन के लिए किडनेपिंग का रेंटसम मनी के लिए भी वो कोशिश इसके दिमाग में था शादी कितने साल पहले हुई होगी और ससुर के भी पैसे था इसलिए उसे करीबन आठ दस साल से पहले शायद शादी हुई होगी और फादर की फाइनेंशियल पोजीशन अभी देखेंगे हम इन्वेस्टिगेशन के दौरान तारा चंद ने अपनी सिस्टर ज्योति को इस केस में इन्वॉल्व किया ज्योति ने अपने एक फ्रेंड करण को इस केस में इन्वॉल्व किया और करण के थ्रू ताराचंद ने अपने बच्चे को करण को एक अलग जगह पे दे दिया था रिक्शा में वो लेके वहाँ से चला गया था सूरज से जब बच्चा गया तो ये से किस तरह से महाराष्ट्र में लेके गए थे ट्रेन से लेके गए तो थी। नहीं, नहीं थी वो ऐसे उन शायद उनके दिमाग में नहीं होगा लेकिन उसका अभी बच्चा ने एक दो दिन में शायद एक्सट्रोशन में रैंसम मांगने का होता उसके फादर के पास लेकिन जिस तरह से पुलिस की व्यवस्था थी तो बच्चे का गुम होना किडनेपिंग का उसका शिकायत करवाने इसका पिटाई करवाने आया तो पूरे मामले में शंका जो है सबसे पहले उसके, सब उसके पिताजी पे जब सीसीटीवी फुटेज में उसने एक गलत लड़के को आइडेंटिफाई किया पुलिस को अलग ट्रैक पे ले जाने के लिए उसने साढ़े आठ नौ बजे के एक अलग बच्चा दिखा दिया कि ये गुम हुआ या उसको ट्रैक करते करते दूसरे दिन पुलिस को पता चला कि ये बच्चा वहाँ से मिल गया तब जब ये मदर ये उसके फादर आइडेंटिफाई कर रहे तो उसको तो उसके फादर पर डाउट गया पुलिस को फादर जो है काफ़ी समय पहले से ये पूरा रहा आ, अभी उसकी पूछताछ चालू है इन्वेस्टिगेशन के दौरान बच्चे को महाराष्ट्र से किस तरह से पुलिस ने ट्रैक किया और से नंबर करण का पुलिस को मिल चुका था और जो लोकेशन के हिसाब से देख रहे थे तो एक ट्रेन आइडेंटिफाई हुई तो पुलिस की टीम ए, एक अगले स्टेशन से उसमें बैठ बैठ गई डिंडोली और सूरत क्राइम की टीम और सारे एक के बाद एक कंपार्टमेंट चेक कर रहे थे उसमें बच्चे के कपड़े जो जिस दिन किडनेप हुआ था उसी कपड़े में था तो पुलिस ने आइडेंटिफाई कर दिया और नंदूरगार के पास से इनको आइडेंटिफाई करके पकड़ा गया हाँ तो अभी उन्होंने एक्स्ट्रा इसके पास नौ लाख का कर्ज था तो ये कितना मांगने वाला तो वो अभी इन्वेस्टिगेशन के दरम्यान कुछ आया नहीं है करण उसकी सिस्टर का फ्रेंड है तो उसको इसमें इन्वॉल्व किया गया था हाँ अभी पैसे की बात नहीं है फाइनेंशियल कंडीशन में ठीक ठाक से रहते थे लेकिन शायद जब मकान लेना और फिर ज़्यादा पैसा लेना इस तो करने के हिसाब से शायद इन्होंने ये किया हो सकता है, तो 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 है आ, अभी ऐसा तो हमारे ध्यान में नहीं है लेकिन इन्वेस्टिगेशन के दरमियान सारी चीज़ें बाहर आ सकती वो तो प्रचुरंग काम कर रहा है रेगुलर कुछ काम नहीं कर रहा है